अभी हाल ही में ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है जिसमें ईरान में खून की बारिश होते हुए देखी जा सकती है। बारिश की वजह से जमीन एकदम लाल हो चुकी है और जो कीचड़ बह रहा है वो भी किसी खून की तरह लाल लग रहा है। दरअसल ये नजारा ईरान के एक आइलैंड का है जहाँ की मिट्टी में आयरन ऑक्साइड बहुत ज्यादा है और जो आसमान से बारिश हो रही है वो तो एकदम नॉर्मल है, लेकिन आयरन ऑक्साइड ज्यादा होने की वजह से यहाँ की मिट्टी एकदम लाल है और जब पानी इसमें मिलता है तो जब उस पानी से कीचड़ बहना शुरू होता है तो एकदम लाल रंग का किसी खून की तरह का नजारा बनता है और ये बह बहकर जब समुद्र में जा रहा था तो समुद्र भी लाल हो गया था।